अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। तो पाकिस्तान में मज़े आ रहे हैं, हल्की फुल्की गर्मी है। आज हम जा रहे हैं जी सियालकोट, एक पार्क व्हील का ऑटो शो इवेंट है। तो मैंने सोचा चलो साथ में कुछ व्लॉगिंग कर देते हैं। तो देखते हैं उधर क्या शशके हैं, क्या चलता है। अभी हमारा पूरा गैंग रेडी है भाई। Here's your boy, इसके रोड़े हैं पूरे शहर में। Here is the main guy, PTG, और ये जैन भाई। तो अभी हम जाएंगे इंशाल्लाह। तो साथ में पहले कुछ फ्रेंड से मिलना है, उधर से इकट्ठे होके जाएंगे। जो होगा आई विल ट्राई कि मैं कैप्चर करता रहूँ। तो सी यू। What's up, my nigga? हाँ जी सर, हेलो हेलो। PTG क्या हाल है? Bitch, I'm amigo, I play with Gino. When I put ice on, I am so Undercover riders, Putti Topi gang, and this shit is for your boy, man. पूरा स्क्वाड जो था वो इकट्ठा हो रहा था ताकि ग्रुप की शक्ल में जाएं, ठीक है, क्योंकि उधर कार इवेंट है तो काफ़ी मॉडिफाइड कार है। उधर जाके फिर आपको कुछ और शशके दिखाते हैं। हाँ वो कह सकते हो, लेकिन भाई स्मोक मशीन है भाई जी। वही 22,000 वाली नहीं, 22,000 वाली तो सबको पता है। तो फाइनली भाई इधर देख लें आप, शशके अभी एंटर हुए हैं तो शशके शुरू हो गए हैं। स्मोक एवरीवेयर। और अभी कहीं गाड़ी पार्क करते हैं तो फिर नीचे उतर के देखते हैं कि क्या एनवायरनमेंट चल रहा है। बहुत ज़्यादा रश है, मुझे लगता है आगे देख बांट रहे मेरी जान इसी रोड पे ना लगा लें आगे। सियालकोट की वाइब्स हमने पकड़ ली हैं। मैं पजा देता हूँ। ये सुबह से इस चीज़ का वेट कर रहे हैं और आते आते भाई 5:30 हो गए। अभी देखते हैं यार कि जितना वेट किया इट्स वर्थी और नॉट। Slow when the lights source. Tell my bitch I make a living on the race course. Fuck a nigga walking like he on the fucking court. I swing with force. See I never say shit. I keep the shit. I show my slip. हाँ जी अरसलान भाई, कैसा चल रहा है सियालकोट ये ऑटो शो? ये अभी चढ़े हुए हैं ऊपर और मज़ा आ रहा है। पूरा पीछे स्क्वाड है हमारे साथ, मज़ा आ रहा है मैन। ये पार्क शो है, अभी रश है, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है भाई। आई होप सो आप इस चीज़ को एंजॉय कर रहे हो। अभी हम सबसे आगे खड़े हैं भाई। हमने नीचे गिरा, अभी काफी ज्यादा शूट है। अगर अभी इंजर हो गए तो बाद में क्या करेंगे भाई? और ये मगरमच्छ निकलते हुए
ड्राइवर ने हमें 2-3 दफा गिराने की कोशिश की है, लेकिन हमारी किस्मत के हम लोग बच और गए। ये भाई अजय देवगन की तरह भाई खड़ा हुआ है 2 गाड़ियों पे सड्डे चढ़वाने के लिए। सारा रोड ब्लॉक। बिलाल जकरिया This is actual PTG lifestyle. ये बॉय अभी कुछ शॉट ले रहे हैं वीडियो के लिए, तो अभी इस तरह फोकस है, आप बिहाइंड द सीन रिकॉर्ड करो। The shoot is done, bro. अभी हम इधर से निकल रहे हैं, ठीक है। आगे जाके कुछ जगह पे रुक के थोड़ा सा शूट करना है। Heading to next location. एग्जैक्टली ब्रो, और हमने अपनी गाड़ी पार्क की थी थोड़ी साइड पे, तो उधर जाके अब शूट के लोकेशन पे पहुंच के आपको थोड़ा सा बिहाइंड द सीन मजीद दिखाएंगे। सब चीज़ें एक जगह, और ये चीज़ सबसे निराली। दैट्स पाकिस्तान, दैट्स पाकिस्तान। अभी वो सामने धुआं निकल रहा है, सामने पीपल पार्टी वाले एहतजाज कर रहे हैं। येलो कलर की गाड़ी के टायर के नीचे से और धुएं सारी की रात तेरे पहलू में जैगियां मारूं। माशाल्लाह, क्या बात है, क्या बात है खान साहब, Legend. लेजेंड। यूटर्न भी लिए जाते हैं इसी रोड पे। डबल इशारात को बंद कीजिए। माशाल्लाह, आगे आगे इरशाद। ये तो पहला मिसरा था ना, सिंगारे एहतियाते रोडो मिस्त्री। बिना मतलब किसी के साथ बात नहीं की, अच्छा, पूरा दिन गुजारा उसके साथ, रात नहीं की। क्या बात है। नहीं ये बात ठीक है। बैठे बैठे आमदे आना। Let's go bro। Yeah. सब ड्रामेबाजी बुलदानी मेनू माजी, पर फिर भी रब में राजी की खबर मिली है ताजी, जेड़ा जिते जंगों गाजी लाजमी नहीं, जेड़ा लिखे 24 घंटे हो काज़मी नहीं। अधरों ने डिग्या मैनू हो गए कई साल, but do you think still हैगा ठीक मेरा हाल है। गल्ला च गल एक करनी सी तेरे नाल, जिन्ना मैं रहा फिर होवेगी तू किदे नाल। केड़ा वे जेड़ा तेनू करे मेरे वांगू प्यार, केड़ा वे जेड़ा तेनू लाके रखे सीने नाल। अक्खां च पानी तेनू जरा शर्म नहीं आनी, मैं मारे जाना सी पर तेनू कमी नहीं सी यार देनी, पर तेनू कमी नहीं सी यार देनी। ओ तेनू कमी नहीं सी यार देनी, ओ पिंकी कमी नहीं सी यार देनी। तो भाई ओके भाई छोड़ने आ गए हैं, ठीक है। अभी मैं चलता हूँ, तो आज का व्लॉग हम करते हैं इधर ख़त्म। कल किसने देखा है किसी को पता नहीं है, तो कल इंशाल्लाह मुलाकात होती है। ओके ओके माय ब्रदर्स, अल्लाह हाफिज़, सी यू लेटर एलिगेटर।